नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल ओम आयुर्वेदा के घरेलू नुस्खे में। आज हम इस वीडियो में आपको 4 ऐसे असरदार उपाय बताएंगे जिनके प्रयोग से पुरानी खांसी भी गायब हो जाएगी। तो एक बार फिर से आपको याद दिला दें कि यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि इस तरह की और उपयोगी जानकारियां हम आप तक पहुंचा सकें। तो आइए बढ़ते हैं आगे। खांसी चाहे जैसी भी हो, सूखी हो, तर हो, बलगम वाली हो या फिर तेज दबाव के कारण छाती में कफ जम गया हो, तो अपनाने चाहिए ये घरेलू नुस्खे जो बिल्कुल सुरक्षित हैं। मुलेठी, कत्था, गोंद बबूल सभी को 10-10 ग्राम लेकर पीस लें और उसे कपड़े से छान लें। अब तीनों के मिश्रण को अदरक के रस से आटे की तरह गूंदकर 2 से 3 घंटे तक छोड़ दें और उसके बाद चने के बराबर गोलियां बना लें। एक एक गोली चूसते रहें। यह औषधि खांसी के लिए अत्यंत लाभदायक है। अगला उपाय है, आंवले के छिलके को सुखाकर चूर्ण बनाकर उसी के बराबर मिश्री मिला लें। 6 ग्राम सुबह ताजे पानी से खाएं। इससे पुरानी खांसी ठीक हो जाएगी। अगला उपाय है, मुलेठी, काली मिर्च 10-10 ग्राम भूनकर पीस लें और 30 ग्राम पुराने गुड़ में मिला लें। इसकी मटर के दाने जैसी गोलियां बनाकर ताजे पानी के साथ लें। आपकी खांसी जड़ से ठीक हो जाएगी। अगला उपाय है, अदरक का रस व शहद 10-10 ग्राम बराबर मिलाकर गर्म करके चाटने से खांसी ठीक हो जाती है। तो ये थे वो असरदार उपाय जिनसे पुरानी खांसी भी नहीं रहेगी।